क्या कभी ऐसा हुआ है नींद में अचानक सांस रुक जाए या रात भर खर्राटों से नींद टूटी टूटी सी लगे? सुबह उठो तो सिर भारी, थकान वैसी की वैसी। सावधान, ये सिर्फ स्नोरिंग नहीं, स्लीप एपनिया हो सकता है। स्लीप एपनिया में सोते वक्त आपकी सांस कुछ सेकंड के लिए रुक जाती है। स्टडीज कहते हैं हर 10 में से 3 अडल्ट्स को इसकी सिम्टम्स होते हैं, पर ज्यादातर लोग इसे अनदेखा कर देते हैं। इसके कारण गलत स्लीपिंग पोस्चर, गर्दन के आसपास फैट जमा होना और रेस्पिरेटरी मसल्स का कमजोर होना, यानी आपकी सांस रुकती है क्योंकि मसल्स हवा को अंदर खींच नहीं पाती। अब याद रखिए 3 जरूरी बातें। 1. सोने की पोस्चर सुधारिए, सिर बहुत नीचे या बहुत ऊंचा न रखें। 2. वेट कंट्रोल और ब्रीदिंग ड्रिल्स रोज कीजिए। 3. इंस्पिरेटरी मसल ट्रेनिंग फिजियोथेरेपिस्ट से सीखिए जो फेफड़ों की ताकत बढ़ाता है। कंसल्ट कीजिए फिर नेक्स्ट के फिजियोथेरेपी डॉक्टर्स को।